ये व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सब लोग, वेलकम बैक टू अनदर न्यू वीडियो। तो गाइस आज मैं आपको गैलेक्सी A50s के सारे रिंगटोन सुनाने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। टेक्निकल गुरुजी बन रहा हूँ मैं रोज। हाँ, तो स्पेल सेटिंग्स पे जाना है, साउंड्स एंड वाइब्रेशन पे जाना है, और फिर रिंगटोन पे जाना है। मैंने यहाँ पे ओवर द हॉरिजॉन पता नहीं क्या ओवर द, इसके बाद पता नहीं है क्या कहते हैं। हाँ, लेकिन ये डाल रखा है, सुना कर दिखा देता हूँ। आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और भी नई नई वीडियो के लिए। तो तब तक के लिए नमस्कार। ये व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सब लोग, वेलकम बैक टू अनदर न्यू वीडियो। तो गाइस आज मैं आपको गैलेक्सी A50s के सारे रिंगटोन सुनाने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। टेक्निकल गुरुजी बन रहा हूँ मैं रोज। हाँ, तो स्पेल सेटिंग्स पे जाना है, साउंड्स एंड वाइब्रेशन पे जाना है, और फिर रिंगटोन पे जाना है। मैंने यहाँ पे ओवर द हॉरिजॉन पता नहीं क्या
ओवर द, इसके बाद पता नहीं है क्या कहते हैं। हाँ लेकिन ये डाल रखा है, सुना कर दिखा देता हूँ। फोन आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और भी नई नई वीडियो के लिए। तो तब तक के लिए नमस्कार।